Good morning. How are you doing? Good morning. Good morning. Good morning. How are you, everybody? So many of you have already come. Welcome to the most difficult topic of class 11th. One of the very important topics, least understood topics. Good morning. And just stay tuned, because I'm going to do a lot of new things in this topic. You must have seen the poster with 3D classes. So I'm going to show you biomolecules in 3D for the very first time in YouTube history. Good morning, everybody. Warm welcome to each and everybody in my class. How are you doing, everybody? The lecture started, ma'am has come, and we are about to witness one of the most amazing lectures ever. Yes. We have lots to cover up, lots to study, and only after that will I move ahead and do mentee quiz. So it's a 3D class. Let me give you a brief view of the 3D class. Look at this. Look at this. Can you see the 3D test tube? Good morning. So we are going to do biurate test, Fellings test pe questions aate hain. Aapne previous year AIIMS ke questions dekhe honge. Aapne previous year questions dekhe honge. To biurate test pe questions aate hain. Fellings test pe questions aate hain. Wo sare test mein aise aapko ek ek karke karwane wali hu. Ye dekhiye. Protein dalenge kaise test badhega. Yes everybody. 2 ml of protein solution, लो कैसे करना है ये सारा कुछ मैं आपको डिटेल में करवाने वाली हूं. डन. यस एवरीबॉडी, गुड मॉर्निंग. एंड ये रहा आप सबका फेवरेट मेंटी क्विज. तो बस आपको क्लास में टिके रहना है, कहीं नहीं जाना है. मेंटी क्विज करेंगे, क्लास करेंगे, थ्योरी करेंगे, सब करेंगे. बहुत ज्यादा अमेजिंग सेशन होने वाला है. चलो, सो लेट्स स्टार्ट. और आज सबसे इंपॉर्टेंट बात है फाइव. अच्छा, मुझे एक बात बताओ, सिर्फ दो सेकंड लगा के फटाफट से. हाउ मेनी ऑफ यू हैव सीन योर फ्रेंड्स और हैव सीन योर कजन्स और यू हैव सीन एनीबडी और योर सेल्फ सफर इन स्टडीज बिकॉज ऑफ अ रिलेशनशिप? मैं ये नहीं कह रही हूं कि रिलेशनशिप गुड है या बैड है. मैं सिर्फ आपसे एक क्वेश्चन पूछ रही हूं, दैट हाउ मेनी ऑफ यू हैव सफर्ड और हैव सीन समबडी सफर. अगर खुद नहीं तो स्टडीज सफर हुई हैं. अगर आपने खुद नहीं तो स्टडीज आपकी कोई ना कोई, कहीं ना कहीं आपने देखा है किसी फ्रेंड की स्टडीज को सफर हुए बिकॉज ऑफ कोई रिलेशनशिप. अगर रिलेशनशिप जरूरी नहीं है, बहुत ज्यादा बॉय कई बार फ्रेंड्स धोखा देते हैं. आप अपनी फ्रेंड्स बहुत अच्छे से बना रहे हो, आप फ्रेंड्स की हेल्प कर रहे हो, पर फ्रेंड्स आपकी हेल्प नहीं करते हैं. नॉट नेसेसरी कि रिलेशनशिप में हमेशा बॉय गर्ल का हो. यस, yes everybody. So today's class at 5 o'clock will tell you ki jo friends aap logon ka fayda uthate hain, zaruri nahi hai ki relationship hamesha waisa ho. Friends kai baar parents aapki baat nahi samajhte hain. So it's not only a boy girl relationship. Kai baar parents hamari baat nahi samajhte hain. Uncle aur aunts hote hain ghar mein, society hoti hai, society hame परेशान करती है, पढ़ने नहीं देती है. सो प्लीज 5 o'clock वाला जो लेक्चर है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. इज इट क्लियर? चलो, सो लेट्स स्टार्ट विद बायोमोलिक्यूल्स. वेरी इंपॉर्टेंट क्लास. वील डू अ मेंटी क्विज एंड वी विल ऑल्सो डू फेलिंग्स रिएजेंट टेस्ट इन टुडेज क्लास. लेट्स स्टार्ट. दैट्स योर्स ट्रूली. दिस इज आर अमेजिंग टेलीग्राम ग्रुप. सो नाउ पिन ड्रॉप साइलेंस. This is our Telegram group. Please join the Telegram group to make sure that all your queries get answered. And this is the family of VBiotonic. All of you are the family of VBiotonic. Make sure you like, share and subscribe to our amazing channel. Let's start. Imagine! Is chote se chapter se 16 marks aa sakte hain. So genetics jaise badi unit se aate 20 marks. कितनी बड़ी यूनिट है और ये छोटा सा चैप्टर है जो मैं आपको एकदम जेम्स बॉन्ड लेवल का क्लियर कर दूंगी. 4 questions is equal to 14 marks. कैन यू इमेजिन? वेरी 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 इंपॉर्टेंट. सही में राइट छोटका सा चैप्टर है. तो प्लीज डोंट गो एनीवेयर.
10% वेटेज है इस चैप्टर की. लेट्स स्टार्ट विद बायोमोलिक्यूल्स. तो डोंट वरी, देखिए जितने भी प्रोटीन्स है, कोलेजन है, डीएनए है, आरएनए है, कार्बोहाइड्रेट्स है, लिपिड्स है, सब कुछ करवाया जाएगा. एवरीथिंग विल बी डन. यू जस्ट हैव टू सिट पेशेंटली एंड अटेंड द क्लास. एवरीथिंग विल बी डन इन द क्लास. डन. चलिए. सो बायोमोलिक्यूल्स आर केमिकल कंपाउंड्स फाउंड इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स. दे इंक्लूड ऑर्गेनिक एज वेल एज इनऑर्गेनिक. कार्बन हो सकता है, ऑर्गेनिक भी हो सकते हैं, इनऑर्गेनिक भी हो सकते हैं. मैंने क्लासेस इतनी डिटेल में बनाई हैं कि आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, किसी और मटेरियल को रेफर करने की जरूरत नहीं है. हमारा पीडीएफ डाउनलोड करो, क्लास लगाओ, इनफ. और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है. सिर्फ क्लास लगाओ, हमारा पीडीएफ डाउनलोड करो और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है. चलिए. सो हाउ टू एनालाइज केमिकल कॉम्पोजिशन. सबसे पहले बेटा ये जो है ना, ये नीट पॉइंट ऑफ व्यू और एम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है. मुझे पिन ड्रॉप साइलेंस चाहिए. अभी सीरियस पढ़ाई होने वाली है. सीरियस पढ़ाई. ये जो थ्योरी मैं आपको लिख के दे रही हूं, ये किसी की भी किसी बुक में भी नहीं है, किसी भी बुक में नहीं है. ये सेल्फ क्रिएटेड थ्योरी है, सेल्फ क्रिएटेड ऑन द बेसिस ऑफ एमसीक्यू. तो इसके नोट्स बनाओ. चलो कॉपी उठाओ, कॉपी उठाओ, इसके नोट्स बनाओ. आप कोई भी लिविंग टिश्यू ले लीजिए, वेजिटेबल ले लीजिए, पीस ऑफ लिवर ले लीजिए, उसको ग्राइंड कर लीजिए. ग्राइंड किसमें करिए? मशीन लगाइए, ग्राइंड करिए ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड के साथ. इसका फॉर्मूला देखिए, ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड. एक मोटर और पेसल लीजिए, राइट, और उसको ग्राइंड करिए. एनसीईआरटी के शुरू में मुझे पता है, पर मैंने उसको बहुत अलग तरह से लिखा है. पिन ड्रॉप साइलेंस. स्ट्रेन द स्लरी. जो आपके पास लिक्विड बन गया उसको छन्नी से छानिए या कॉटन के कपड़े से छानिए और उसके दो फ्रैक्शंस, दो भाग बन जाएंगे. राइट. ये है आपका मोर्टार पेसल. ये इसको ग्राइंड करिए और इसके दो भाग बन जाएंगे. पिन ड्रॉप साइलेंस, वेरी इंपॉर्टेंट क्लास. एक है आपका फिल्ट्रेट. ये आपका फिल्ट्रेट जो भी है, ये एसिड सॉल्यूबल है. एसिड आप डालेंगे ये घुल जाएगा. सो व्हेन यू पुट एसिड ये घुल जाएगा. इसमें मैक्रो मॉलिक्यूल्स है, बड़े बड़े, जिनका मॉलिक्यूलर वेट इज लेस देन 1000 डाल्टन्स. ये साइटोप्लाज्मिक कॉम्पोजिशन है. ये हर चीज का साइटोप्लाज्म है, मेम्ब्रेन के अंदर वाला एक पार्ट कहलाता है रेटिनेट. ये डेफिनेशन एग्जाम में आती है. एसिड सॉल्यूबल पूल इज फिल्ट्रेट. इज इट साइटोप्लाज्मिक कॉम्पोट. ये एसिड इनसॉल्यूबल है, रेटिनेट. ये डेफिनेशन एमसीक्यू में आती है. इसमें मॉलिक्यूलर वेट इज ग्रेटर देन 1000 डाल्टन. इसमें मॉलिक्यूल्स है साइटोप्लाज्म के और ऑर्गेनेल्स, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, लाइसोसोम, गोल्जी अपैरेटस. यस बायो. ये है आपका माइक्रो मॉलिक्यूल और ये है आपका मैक्रोमोलिक्यूल. इज इट क्लियर? माइक्रोमोलिक्यूल एज वेल एज मैक्रोमोलिक्यूल. चलिए अब हम करते हैं एनालिसिस ऑफ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स. करेक्ट. एक भी चीज को वे करिए और उसको पूरा ड्राई कर लीजिए ताकि उसका वाटर निकल जाए और वो बन जाए एनहाइड्रस. क्या बन जाए? एनहाइड्रस. जो रिमेनिंग ड्राई वेट बचा है उसको बर्न करके ऑक्सीडाइज कर लो. ऑल कार्बन कंपाउंड्स बर्न करिए, ऑक्सीडाइज करिए. सारा कार्बन निकल जाएगा इन द फॉर्म ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर विल कम आउट इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर. रिमेनिंग एश कंटेन्स, जो बचा हुआ पार्ट है, तो आपका इनऑर्गेनिक निकलेगा. एक मटीरियल लीजिए, उसको ड्राई कर लीजिए, ड्राई करके उसको ऑक्सीडाइज कर लीजिए. कार्बन डाइऑक्साइड निकल गया, कार्बन डाइऑक्साइड निकल गया तो सारा कार्बन निकल गया. कार्बन निकल गया तो जो बचा वो इनऑर्गेनिक मटेरियल, कैल्शियम, मैग्नीशियम एटसेट्रा, एंड द इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स लाइक सल्फेट्स, फॉस्फेट्स एटसेट्रा. सो इनऑर्गेनिक ही एमसीक्यू में आ सकता है. इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स की इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स ये डायरेक्ट एमसीक्यू में आ सकते हैं. करेक्ट. इट्स अ वेरी वेरी लेंथी प्रोसेस इन रियालिटी. नॉन लिविंग एंड लिविंग मैटर. अर्थ की क्रस्ट में कितना है, ह्यूमन में कितना है? एवरी ईयर ये टेबल बच्चे याद नहीं करते, इसमें से डायरेक्ट एमसीक्यू आते हैं, डायरेक्ट एमसीक्यू. एक स्नैपशॉट ले लो, मैं साइड हो रही हूं. स्नैपशॉट ले लीजिए. कम ऑन, ले लिया आपने?
करेक्ट. अर्थ की क्रस्ट में हाइड्रोजन इतना कम, देखो नाइट्रोजन कितना कम ह्यूमंस में देखो, बिकॉज सेल्स होते हैं ना, ये दो वैल्यूज यूजुअली सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कार्बन ऑक्सीजन नाइट्रोजन. उसमें भी ये वैल्यू और ये वैल्यू सबसे इंपॉर्टेंट है. ऑक्सीजन की वैल्यू इतनी नहीं आती है, कार्बन और नाइट्रोजन की वैल्यूज बहुत ज्यादा आती हैं. सिलिकॉन इज नेग्लिजिबल इन द ह्यूमन बॉडी, करेक्ट. इनफैक्ट इट इज लिटिल टॉक्सिक इन द ह्यूमन बॉडी. अब आ जाइए आप बायोमोलिक्यूल्स पे. बायोमोलिक्यूल्स वी विल डू ऑल द प्रोटीन्स, वी विल डू द डीएनए, यस, ग्लाइकोजन, esters, fatty acids, as well as fats. So please pay attention. Alingdon, very good. Be the class monitor. So let me make Nanshi the class monitor along with Alingdon Rosario and Kishan Pandey. Nidhija, Kishan Pandey, Alingdon, and yes, these are the class monitors. ठीक है, चलिए. प्लीज पे अटेंशन. पॉलीमर का मतलब क्या होता है? अगर मैंने बहुत सारे सिंगल कंपाउंड्स को जोड़ दिया तो ये मेरे मोनोमर हैं. पिन ड्रॉप साइलेंस प्लीज. मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कर रही हूँ और मैं अभी इसको लैब इन ऐप में भी आपको दिखाने वाली हूँ, प्लीज ध्यान से सुनिए. राइट, तो ये मेरे मोनोमर्स हैं. अगर मैंने बहुत सारे मोनोमर्स को जोड़ दिया तो क्या बन जाएगा? पॉलीमर. आई मेक इट बाय लिंकिंग मोनोमर्स. मोनोमर्स हमेशा स्मॉल होते हैं, सिमिलर होते हैं. मतलब अगर अमाइनो एसिड्स को जोड़ रही हूँ तो प्रोटीन बन जाएगा, शुगर बेस और फॉस्फेट को जोड़ रही हूँ तो डीएनए बन जाएगा, करेक्ट. राइट, फोर क्लासेस ऑफ लाइफ्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स आर पॉलीमर्स. कार्बोहाइड्रेट्स आर पॉलीमर्स, प्रोटीन्स आर पॉलीमर्स, न्यूक्लिक एसिड्स आर पॉलीमर्स एंड लिपिड्स आर पॉलीमर्स. कार्बोहाइड्रेट्स आर मेड अप ऑफ मोनोसैकेराइड्स, प्रोटीन्स आर मेड अप ऑफ अमाइनो एसिड्स, न्यूक्लिक एसिड्स आर मेड अप ऑफ शुगर बेस एंड फॉस्फेट, लिपिड्स आर मेड अप ऑफ ग्लिसरॉल एंड फैटी एसिड्स, करेक्ट. तो अभी हम इसी को डिटेल में देखते हैं, चलिए. Any doubts? And I can see you that so many new students have come. So welcome to the class, new students. I hope you all enjoy the class. This is like one big bio family, correct? And I hope you all are able to understand. Chalo. So functional unit of a polymer is a monomer. So ye rahe aapke biomolecules, carbohydrates, right? Can you see monosaccharides here? कैन यू ऑल सी मोनोसैकेराइड्स? इसको मैं आपको डिटेल में कराऊंगी. राइट, डीएनए में शुगर होता है, बेस होता है और फॉस्फेट होता है. शुगर और बेस जब हम ऐड करते हैं तो वो न्यूक्लियोसाइड कहलाता है. क्या कहलाता है? न्यूक्लियोसाइड. ये डेफिनेशन में इतनी बार आया हुआ है मैं आपको बता नहीं सकती, कम से कम 10 बार. मोनोमर इज अ सिंगल यूनिट. बहुत सारे मोनोमर्स या सिंगल यूनिट जुड़कर क्या बन जाएंगे? पॉलीमर. तो एक सिंगल यूनिट को मोनोमर कहते हैं. जब बहुत सारे मोनोमर्स जुड़ जाएंगे तो क्या कहलाता है? पॉलीमर. सो शुगर बेस एंड फॉस्फेट अगर इन तीनों को जोड़ेंगे तो कहलाएगा न्यूक्लियोसाइड. क्या कहलाएगा? न्यूक्लियोसाइड. इज दैट क्लियर? यस एवरीबडी. सो ये देखिए, आपको लिपिड्स दिखाई दे रहे हैं आपको. यस, एडिपोज सेल विद ड्रॉपलेट्स, फैट्स, ट्राइग्लिसराइड्स, फैटी एसिड्स, इनसे लिपिड बन रहे हैं, करेक्ट. लिपिड का ड्रॉपलेट किससे बन रहा है? ट्राइग्लिसराइड प्लस फैटी एसिड. प्रोटीन्स किससे बन रहे हैं? अमाइनो एसिड्स. इज इट क्लियर? डन एवरीबडी. कैन यू सी द डायग्राम? मैं साइड में हो रही हूं ताकि आपको दिखाई दे. सो लिपिड्स, राइट. अब मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट लास्ट टू लास्ट ईयर का नीट क्वेश्चन करवाने वाली हूँ. लास्ट टू लास्ट ईयर क्या मुझे, और मैं देखती हूँ इसका आंसर कौन देता है. तो लास्ट टू लास्ट ईयर के नीट क्वेश्चन में ये वाली फोटो बनी हुई थी, ये वाली एक फोटो थी, सिर्फ ये वाली. और पूछा गया था, थैंक यू हिमानी, पूछा गया था कि इस सेल को क्या नाम देते हैं. ये दिखाई दे रही है आपको एक फोटो, सिर्फ एक सेल. कोई मुझे बता सकता है? फैट मिसेल्स इज अ रॉन्ग आंसर. फैट मिसेल्स, मैं सब कुछ डिटेल में करवाऊंगी, डोंट वरी. अभी तो हम सिर्फ इस सेल को क्या कहते हैं बताइए. एडिपोस. वेरी गुड प्रिया शैलेशा, वेरी गुड. एंड दैट इज व्हाई प्रिया शैलेशा ऑलवेज टॉप्स आर लीडर बोर्ड. नहीं तो बेटा, ये एक नॉर्मल सेल है. ये सेल का न्यूक्लियस होता है बीच में, पर इसके अंदर फैट डिपॉजिट होने लग जाता है. क्या डिपॉजिट होने लग जाता है? फैट. तो क्योंकि इसके अंदर फैट आ जाता है, फैट ड्रॉप्स, फैट ड्रॉपलेट, तो फैट आने की वजह से थोड़ी देर बाद ये न्यूक्लियस साइड में चला जाता है और बाकी सब जगह फैट आ जाता है. सो दिस इज कॉल्ड द सिग्नेट रिंग अपियरेंस. प्लीज इसे कॉपी करिए,
ये कम से कम 3 या 4 बार एमसीक्यू में आ चुका है. सो दिस इंटा ये रहा न्यूक्लियस. कैन यू सी द न्यूक्लियस ऑन द साइड? कैन यू ऑल सी द न्यूक्लियस ओनली ऑन द साइड? और बीच में पूरा फैट, कैन यू सी दैट? इट्स कॉल्ड अ सिग्नेट रिंग. करेक्ट. कैन यू सी दिस? Correct. And in the middle you have fats. So lipids are made up of triglycerides and fatty acids. Proteins are made up of amino acids, alanine, valine, serine, valine, alanine. So this is called a polypeptide. Jab bahut sare proteins ke amino acids judenge, that's called a polypeptide. So one by one, let's do each one of them. It's a very important chart. वेरी इंपॉर्टेंट चार्ट. ये आपके सारे मोनोमर्स के कॉन्सेप्ट को क्लियर कर देगा. राइट right? सारे मोनोमर्स के एग्जाम्पल को क्लियर कर देगा. चलिए सो लेट्स स्टार्ट. स्टार्च और ग्लाइकोजेंस आर कार्बोहाइड्रेट्स. दीज आर फाउंड इन एनिमल्स. प्लीज कॉपी दिस चार्ट अलॉन्ग विद मी. सेलुलोस इज फाउंड इन प्लांट्स एंड काइटिन इज फाउंड इन फंगस. वॉट अ ब्यूटिफुल चार्ट. इस एक चार्ट में से 100% एक एमसीक्यू आएगा. पहले मैं साइड हो जाती हूं, आप इस चार्ट का एक स्नैपशॉट ले लीजिए, फिर इस चार्ट को मैं डिटेल में समझाती हूं. चलिए पहले मैं इसको पूरा इरेज कर रही हूं, आप इसको सिर्फ कॉपी करिए. चलिए कॉपी करिए. और आपको यह भी पता होना चाहिए कि केमिस्ट्री के बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर में से भी इतने क्वेश्चंस आते हैं. मैंने केमिस्ट्री हैक्स लिया है, आपको पता है. मैंने तब भी बताया था आपको और मैं बार बार ये बोलना चाह रही थी कि केमिस्ट्री का जो चैप्टर है ना बायोमोलिक्यूल्स, उसमें से भी क्वेश्चंस आते हैं. अगर आपने ये वाली क्लास लगाई तो आप केमिस्ट्री के क्वेश्चंस भी सॉल्व कर पाओगे. समझ में आया? एक तीर और दो निशाने. अगर आपने ये वाली क्लास लगाई तो आप केमिस्ट्री के क्वेश्चंस भी सॉल्व कर पाओगे. ठीक है. और मैं टेलीग्राम ग्रुप में, आपको पता है हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, मुझे अपने खुद के हैंड रिटन नोट्स मिल गए हैं जो मैंने क्लास 12th में खुद ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बनाए थे. ऑसम नोट्स हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के, तो मैं आपके साथ टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी. पर यह बात पक्की है कि अगर आप ये वाला बायोमोलिक्यूल्स लगाओगे तो आप केमिस्ट्री के बायोमोलिक्यूल्स भी सॉल्व कर पाओगे. सो प्लीज क्लास लगाइए आराम से बैठ के. ठीक है. तो ये कार्बोहाइड्रेट्स हैं आपके, ये मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं स्टार्च और ग्लाइकोजन, सेलुलोज और काइटिन. ठीक है. इज दैट क्लियर? मैं शेयर कर दूंगी खुद के हैंड रिटन नोट्स, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है. स्टार्च और ग्लाइकोजन जो है वो क्या है आपके? एनिमल कार्बोहाइड्रेट्स हैं. ठीक है. सेलुलोज आपका प्लांट कार्बोहाइड्रेट है और काइटिन आपका फंगल कार्बोहाइड्रेट है. इज इट क्लियर? ये बने ग्लूकोज, ग्लूकोज और मॉडिफाइड ग्लूकोज के. इसका फंक्शन है एनर्जी स्टोरेज, स्ट्रक्चरल सपोर्ट, बिकॉज ये सेल वॉल बनाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है. स्ट्रक्चरल सपोर्ट काइटिन, बिकॉज ये फंगल सेल वॉल बनाता है. फंगल सेल वॉल, क्रैब्स में भी काइटिन होता है, फंगल सेल वॉल. क्रैब का काइटिन कम से कम 4 या 5 बार एमसीक्यू में आ चुका है. सेलुलोज से हम पेपर, स्ट्रिंग्स ऑफ सेलरी. पोटैटोज में होता है स्टोर्ड आपका स्टार्च या ग्लाइकोजन. राइट. पोटैटो स्टार्च बनाते हैं. एनिमल्स ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर करते हैं और स्टार्च के फॉर्म में स्टोर करते हैं प्लांट्स. एनिमल्स स्टोर करते हैं ग्लाइकोजन के फॉर्म में. जितना भी ग्लाइकोजन होता है, लिख लीजिए, जितना भी ग्लाइकोजन होता है वो लिवर और मसल्स में स्टोर होता है. ये भी एक एमसीक्यू क्वेश्चन है, लिवर एंड मसल. जो जो पॉइंट मैं बोल रही हूं, ये मत सोचिए मैं मस्ती के लिए बोल रही हूं, एवरी पॉइंट इज इंपॉर्टेंट. न्यूक्लिक एसिड्स पे आ जाइए, डीएनए और आरएनए. डीएनए में होता है शुगर, बेस और फॉस्फेट. अगर मैं डीएनए की बात करूं तो शुगर का नाम है डीऑक्सीराइबोज. कौन सी शुगर? डीऑक्सीराइबोज. करेक्ट. बेस कौन से होते हैं? ए टी जी सी. और फॉस्फेट किस फॉर्म में होता है? H3PO4. अब आ जाइए आप आरएनए पे. यहां मैं आरएनए लिख रही हूं, चलिए मेरे साथ कॉपी करिए, कम ऑन फास्ट. आरएनए में डीऑक्सीराइबोज की जगह होगा राइबुलोज. करेक्ट. बेस कौन से होंगे? AUGC, H3PO4. तो आपको डिफरेंस पता चल गया, डीऑक्सी राइबोज, ATGC, AUGC, H3PO4, H3PO4. वेरी गुड. प्रोटीन्स, फंक्शनल प्रोटीन्स पे आ जाइए. प्रोटीन्स आर मेड अप ऑफ अमाइनो एसिड, स्ट्रक्चरल एज वेल एज फंक्शनल. फंक्शनल प्रोटीन्स होती हैं आपकी इंजाइम्स. स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स होते हैं जो आपका बॉडी का स्ट्रक्चर बनाए, लाइक कोलेजन, लाइक केराटिन. करेक्ट. वेरी इंपॉर्टेंट.
सो कैटालिसिस, ट्रांसपोर्ट. हीमोग्लोबिन एक स्ट्रक्चरल प्रोटीन है. हीमोग्लोबिन एक कॉन्जुगेटेड प्रोटीन है, एमसीक्यू में आया हुआ है. कॉन्जुगेटेड, इट्स मेड अप ऑफ हीम एंड ग्लोबिन. इसके अंदर आयरन होता है. इज दैट क्लियर? और आपका स्ट्रक्चरल प्रोटीन है केराटिन. हेयर, सिल्क स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स है. लिपिड्स पे आ जाइए. फैट्स आर मेड अप ऑफ ग्लिसरॉल एंड 3 फैटी एसिड. पता नहीं कौन सा बच्चा भी बोल रहा था मोनोमर है, तो जो टीचर बोल रहा है उस चीज पे ध्यान दो. डन. फॉस्फोलिपिड्स, अब ग्लिसरॉल होगा साथ में फॉस्फेट होगा, तो क्या बन जाएगा? अगर लिपिड के आगे आपने फॉस्फेट का ग्रुप लगा दिया तो वो बन जाएगा फॉस्फोलिपिड. कॉन्जुगेटेड का मतलब होता है जॉइंट. सो हीम एंड ग्लोबिन, ग्लोबिन एक प्रोटीन होता है और हीम आयरन होता है, राइट? प्रोस्टाग्लैंडिन्स, प्रोस्टाग्लैंडिन्स आर पेन मीडिएटर्स. जहां पर भी आपके शरीर में दर्द हो रही है, लिखिए जो मैं बोल रही हूं. आपकी बॉडी में कहीं चोट लग गई है, कहीं दर्द हो रही है, इट इज बिकॉज ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन्स, पीजीज. प्रोस्टाग्लैंडिन्स को कम करने के लिए हम डाइक्लोफिनेक सोडियम लेते हैं, करेक्ट? डाइक्लोमोल, टाइलेनॉल, ये सब क्या है? यस. Is it clear? Steroids, 4 fused carbon rings, right? And terpenes. Terpenes are found in the turpentine oil. Terpenes hote, carotene, rubber, cholesterol, estrogen, progesterone. Ye sab steroids ke example hain. To steroids ke example hain all your. Jahan par bhi end mein on laga ya end mein ol laga. On ya ol. कहीं भी लगाए, डाइहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोजेन, राइट? इज इट क्लियर? मेम्ब्रेन्स, हॉर्मोन्स, पिगमेंट्स, स्ट्रक्चरल सपोर्ट. पिगमेंट्स कौन बनाएंगे? टर्पिन्स. तो एक काम करते हैं, प्रीतु भैया इधर आ चुके हैं, वो इसका स्नैपशॉट लेने वाले हैं, तो हम इसका स्नैपशॉट ले लेते हैं और आपको सेंड कर देंगे. मैं साइड में हो जाती हूं एंड हम इसको आपको सेंड कर देंगे इन द टेलीग्राम ग्रुप, राइट? वी हैव टेकन अ स्नैपशॉट, आप भी ले लीजिए. बट हम इस पॉइंट का स्नैपशॉट लेकर आपको टेलीग्राम ग्रुप में भेज देंगे. यस उन्नति, प्लीज आस्क योर डाउट्स इन द कमेंट सेक्शन. इज इट क्लियर? वी हैव टेकन अ स्नैपशॉट, वी विल सेंड इट टू यू इन द टेलीग्राम ग्रुप. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट वन. टेलीग्राम का लिंक हम अभी पोस्ट कर देते हैं, डोंट वरी, करेक्ट? So, आ जाइए बायो माइक्रो मॉलिक्यूल्स, माइक्रो मॉलिक्यूल्स, करेक्ट? वील सेंड इट इन द टेलीग्राम ग्रुप, डोंट वरी, आपके लिए सब हम करेंगे, आप सिर्फ पढ़ाई करो. दीज आर बायो मॉलिक्यूल्स हैविंग मॉलिक्यूलर वेट लेस देन 1000 डाल्टन. मॉलिक्यूलर वेट ऑफ बायो मॉलिक्यूल्स फाउंड इन द एसिड सॉल्यूबल पूल रेंजेस फ्रॉम 18 to 800 डाल्टन. तो ये माइक्रो है, ये स्मॉल है, they are acid soluble, इनका weight 1000 से कम है. ऐसे notes बनाओ, इनमें आते हैं amino acids, lipids, sugars और nitrogen bases. तो यहां से हम शुरू करते हैं. Yes, they are polymers. कल मैंने क्लास ली, कल मैं KVPY की क्लास ले रही थी, तो बच्चों ने बहुत क्वेश्चन गलत किए, एक जगह के बच्चों ने, तो आप मानोगे उनके ट्यूशन टीचर ने उनको सब कुछ गलत पढ़ाया हुआ था, राइट? उनके ट्यूशन टीचर ने, वो जहां से थे उनके टीचर ने उनको सब कुछ गलत पढ़ाया हुआ था. सो डोंट वरी, जो मैं आपको बता रही हूं प्लीज उसको ध्यान से सुनिए, करेक्ट एवरीबडी? चलिए आते हैं अमाइनो एसिड पे, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ओके? पे अटेंशन. अमाइनो एसिड्स, सो कैन यू सी अ NH2 ग्रुप? ए सी है आपका कार्बन एटम, ठीक है, मेन कार्बन एटम. इसकी जगह आपको इस तरफ को, इसको R मान लो. यस, ये R है, ये C है, ये कोई भी ग्रुप हो सकता है, फंक्शनल ग्रुप, कुछ भी फंक्शनल ग्रुप हो सकता है. क्या आपको इधर NH2 ग्रुप नजर आ रहा है? NH2 को मैं अमाइनो कह सकती हूं. सारे बच्चों को बेसिक स्ट्रक्चर समझो, क्या आपको NH, और इधर क्या आपको COOH ग्रुप नजर आ रहा है? इधर तो H होगा, क्या आपको COOH नजर आ रहा है? आपको पता है COOH फंक्शनल एसिड है, तो इधर आपको अमाइनो दिख गया, इधर आपको कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप दिख गया, तो इसको मैंने क्या नाम दे दिया? अमाइनो एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है वो. इज इट क्लियर? तो क्या नाम दे दिया मैंने इसको? अमाइनो एसिड, ठीक है, अमाइनो एसिड. अभी देखो मैं आपको एक और बड़ी चीज बताती हूं. एक अमाइनो एसिड है ये, इसको वन मान लेते हैं, ठीक है, NH2 COOH,
ये दूसरा, इसको मैंने टू लिखा है, सिर्फ समझाने के लिए लिखा है, सिर्फ समझाने के लिए. तो आपको दिख रहा है इधर ये है, इधर है सी ओ ओ एच और एन एच टू. तो इसका बॉन्ड बना दो सी ओ एन एच, इसका सी ओ ले लो, इसका एन एच. तो बाहर क्या निकलेगा, पानी, एच टू ओ. देखो करो ये, बाहर पानी निकल रहा है. यस, तो ये सी ओ एन एच जो ग्रुप बना है ये कहलाता है पेप्टाइड ग्रुप, पेप्टाइड ग्रुप. और ये पेप्टाइड लिंकेज है, बाहर पानी. तो देखो पहले अमाइनो एसिड का, फर्स्ट अमाइनो एसिड का सी ओ एच और दूसरे अमाइनो एसिड का एन एच टू. एक अमाइनो एसिड का सी ओ ओ एच दूसरे अमाइनो एसिड के एन एच टू से जुड़ गया तो बन जाता है सी ओ एन एच, पेप्टाइड लिंकेज. ये बनाने की एक इंजाइम होती है, इस इंजाइम को जो ये बनाती है, क्योंकि ये एमसीक्यू का फेवरेट क्वेश्चन है, इस इंजाइम को कहते हैं पेप्टिडिल ट्रांसफरेज. क्या कहते हैं, पेप्टिडिल ट्रांसफरेज. लिखिए, ये छोटे छोटे एमसीक्यू आते हैं. डिहाइड्रेशन हो गया, पानी निकल गया, इसको डिहाइड्रेशन बोले. लिखिए, एक एक चीज आपको डिटेल में पढ़ाई जाएगी, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है. पेप्टिडिल ट्रांसफरेज इज द एंजाइम व्हिच जॉइंस द COOH ग्रुप ऑफ वन अमाइनो एसिड विद द NH2 ग्रुप ऑफ द अदर अमाइनो एसिड फॉर्मिंग द बॉन्ड CONH विच इज द पेप्टाइड बॉन्ड. मेनी मेनी अमाइनो एसिड्स आर जॉइंड बाय पेप्टाइड बॉन्ड एंड देयरफॉर वी गेट प्रोटीन्स. दिस बॉन्ड इज प्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ डिहाइड्रेशन. एनी डाउट्स? और जब आपको यहां पे बॉन्ड्स और माइक्रोमोलिक्यूल्स क्लियर हो जाएंगे तो अगला टॉपिक मैं आपको करवाऊंगी रेस्पिरेशन, इससे भी एक लेवल ऊंचा, इससे भी एक. और ये मेरा आपसे वादा है कि रेस्पिरेशन में मैं आपको सारी साइकल्स में जेम्स बॉन्ड बना दूंगी, मक्खन क्लियर कर दूंगी रेस्पिरेशन, जितनी साइकल्स हैं रेस्पिरेशन. क्योंकि यहां से हमें थोड़ी मेहनत करने की आदत पड़ जाएगी इस चैप्टर से. ये मुश्किल चैप्टर है, ह्यूमन रेस्पिरेशन नहीं, सेलुलर रेस्पिरेशन, फोटोसिंथेसिस के अगले वाला. क्योंकि हम सारे मॉलिक्यूल्स पढ़ रहे होंगे तो रेस्पिरेशन में जितनी साइकल्स हैं उन सबके निमोनिक्स डाल डाल के मैं आपको सारी रेस्पिरेशन में एकदम क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट कर दूंगी. डन? Is it clear? चलिए, so let's move ahead. एक typical amino acid के अंदर एक बार तो amino group होता है, आपको पता है, acid group होता है, और एक variable group होता है जिसका नाम है R. क्या होता है, एक variable group. NH2 and COOH are attached to the same carbon atom. देखिए, एक carbon atom पे ही NH2 है, एक ही carbon atom पे COOH है. अल्फा कार्बन, therefore they are called as the alpha amino acids, right? Done everybody? Amino acids, right? देखिए, साइड चेन R ग्रुप. अब देखिए इसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करता है. क्या आपको यहां सल्फर नजर आ रहा है? इसका स्नैपशॉट ले लीजिए, इतनी मेहनत से ये स्लाइड्स बनाई गई है, मैं आपको बता नहीं सकती. इस स्लाइड पर डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, क्या आपको यहां सल्फर नजर आ रहा है? क्या आपको यहां सल्फर नजर आ रहा है? हाय हर्षिता, ऑब्वियसली शेक शुगर बेस इन फॉस्फेट इज न्यूक्लियोटाइड, वही तो मैंने कहा था. अभिषेक भालेराव, सिलेबस तो कंप्लीट होने को आया है, सब कुछ तो खत्म हो गया, और क्या करना है? बीएससी फर्स्ट ईयर की पढ़ाई थोड़ी ना कराएगी टीचर अभी. चलिए बताइए, आर यू अंडरस्टैंडिंग? क्या आपको यहां फिनोलिक ग्रुप नजर आ रहा है? Yes everybody. So जहां पे अगर एमसीक्यू कम से कम 20 बार आ चुका है, 20 बार कम से कम, 20 times, is it clear? So this is the sulfur containing amino acid methionine. This is the heterocycle chain. इसको heterocyclic chain कहते हैं. ये सब आपकी chemistry class में भी पूछा जाता है. Phenyl alanine दिख रही है, benzene ring type chain, methionine, correct? क्या आपको यहां अमाइनो एनएच नजर आ रहा है? अलग एक और एनएच, एक्स्ट्रा एनएच नजर आ रहा है. फिनाइल ग्रुप नजर आ गया इधर, फिनाइल ग्रुप नजर आ गया इधर.
किधर इधर एक्स्ट्रा एन नजर आ रहा है, एक्स्ट्रा एन, ये डायरेक्ट एमसीक्यूज है, करेक्ट एवरीबडी? ट्रिप्टोफैन करेक्ट, प्रोलीन इतना ज्यादा एमसीक्यूज में नहीं आता, आइसोल्यूसिन, ल्यूसिन, वैलिन इतना ज्यादा नहीं आता, एलेनिन इतना नहीं आता, ग्लाइसिन नहीं आता, ये एमसीक्यू में बहुत बार आता है, ये एमसीक्यू में बहुत बार आता है और ये एमसीक्यू में बहुत बार आता है। 20 एसेंशियल एसिड्स होते हैं जो आपकी बॉडी नहीं बना सकती, तो इसीलिए ये आपको बनाने पड़ते हैं। मिथियोनिन और फिनाइल एलेनिन तो एमसीक्यू में 10-10 बार आ चुका है, राइट? स्ट्रक्चर नहीं आता, कहेंगे द अमाइनो एसिड विद द साइड चेन, फिनाइल एलेनिन, द अमाइनो एसिड विच कंटेन सल्फर, मिथियोनिन, द अमाइनो एसिड विद एनएच ग्रुप, ट्रिप्टोफेन। इज दैट क्लियर? राइट, इज इट क्लियर? ये एनसीईआरटी में नहीं है इसीलिए मैंने लिखा है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। 20 अमाइनो एसिड्स, चलिए सो लेट्स मूव अहेड। पोलर साइड चेन्स हैं ये, दीज आर पोलर साइड चेन्स, वो नॉन पोलर साइड चेन्स थी। कैन यू सी दिस टायरोसिन हियर? करेक्ट, कैन यू सी दिस द पोलर साइड चेन्स? सो द वंस विद पोलर साइड चेन्स और हाइड्रोफिलिक आर सीरीन, थ्रियोनिन, सिस्टीन। सिस्टीन पे एमसीक्यूज अगेन, एटलीस्ट 10 एमसीक्यूज हैव कम, जो इस पे एमसीक्यू बायो में नहीं आएगा, बायो का एमसीक्यू नहीं आएगा। पोलर नॉन पोलर पे बायो का एमसीक्यू नहीं आएगा, जो मैं बता रही हूं उसी पे बायो का एमसीक्यू आएगा। आपको यहां दोबारा सल्फर दिख गया? सबको यहां दोबारा सल्फर दिख गया? यस एवरीबडी। रूबी आपकी नीट की तैयारी हमारे साथ बहुत अच्छी होगी, ये भी एक एमसीक्यू क्वेश्चन है। डन, इनके पास NH2 है पर ये एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से नॉट सो इंपॉर्टेंट। तो मैंने आपको मार्क करवा दिया है जो जो नीट के पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, राइट? केमिस्ट्री में आ सकता है बट बायो के पॉइंट से इंपॉर्टेंट नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है, बहुत ज्यादा। कैन यू सी पॉजिटिवली चार्ज वर्ड रिटन हियर? कैन यू सी पॉजिटिवली चार्ज और हिस्टिडीन? अगेन एटलीस्ट 4-5 टाइम्स एमसीक्यू क्वेश्चन लिखिए, हर कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, जो जो मैं आपको बता रही हूं वही इंपॉर्टेंट है। एस्पार्टिक एसिड एंड नेगेटिवली चार्ज एटलीस्ट 5 टाइम्स एमसीक्यू, मैं आपको डायरेक्ट एमसीक्यू लिखवा रही हूं। अगर अभी भी आपने पढ़ाई नहीं की और ये याद नहीं किया तो मेरी गलती बिल्कुल नहीं है। एक क्वेश्चन पॉजिटिव पे आता है, एक क्वेश्चन नेगेटिव पे आता है, ये क्वेश्चन आता है पॉजिटिव में पिछले 20 साल से आ रहा है और ये क्वेश्चन आता है नेगेटिव में, कॉपी कर लीजिए। यस, बिल्कुल कर सकते हैं रूबी, बिल्कुल कर सकते हैं, आपकी एज लिमिट है अभी तक। मैं आपको एक बड़ी मजेदार बात बताऊं, मेरे पास ब्लैंक पेज है, मैं आपको एक बड़ी मजेदार बात बताऊं, आपका मन कर रहा है कोई बहुत मजेदार बात सुनने का? यस, ओके, सुनिए। देखो बेटा, एमबीबीएस कर सकते हैं बिल्कुल, 21 साल के तो बहुत आराम से कर सकते हैं। जब मैं कॉलेज में थी, मैं अभी नाम नहीं लूंगी बिकॉज इट विल बी वायलेटिंग समबडीज प्राइवेट स्पेस, आई विल नॉट take a name here, but I will tell you something really nice, listen to me. So when I was in college, I had somebody jinhone BDS kiya, MDS kiya, MD ki in oral and maxillofacial surgery, राइट? जिनको मुंह के कैंसर हो जाते हैं, ये एक बहुत, अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड है तो उन्होंने एमडीएस की। सो आई एम टॉकिंग अबाउट अ पर्सन एक्स जो मेरे कॉलेज में थे, और मैं किसी का नाम नहीं लेना चाह रही हूं मैं, राइट? तो इसके बाद एमडीएस करने के बाद, एमडी करने के बाद इन्होंने उसके बाद, क्योंकि इनको सर्जरी में बहुत मजा आया, दे रियली एंजॉयड सर्जरी, उसके बाद इन्होंने एमबीबीएस की 5 साल की। Is it clear? Right? So
एज से कोई फर्क नहीं पड़ता. लाइक बहुत बच्चे मुझे फोन करते हैं, मैम मैं बीएससी कर रहा हूं, मैम मैं यू नो बीएमएस कर रही हूं, बीएचएमएस कर रही हूं, पर मुझे एमबीबीएस करनी है या बीडीएस कर रही हूं. तो आप लोग प्लीज ट्राई करिए. ऑब्वियसली आप कोई कोचिंग नहीं ज्वाइन कर सकते, आप कोई कोचिंग नहीं ज्वाइन कर सकते, यस कीरो, पर आप एटलीस्ट यहां पे तो पढ़ ही सकते हो. इसके अलावा मुझे आप लोगों से एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और करनी है. बहुत लोग, गुड मॉर्निंग विजया मैम, बहुत लोग मुझे बहुत मैसेज करते हैं, क्या आपको बी फार्मा में क्या स्कोप है, बीएससी एग्रीकल्चर में क्या स्कोप है, बीएमएस में क्या स्कोप है, आईसर में क्या स्कोप है, आईआईएससी में क्या स्कोप है, बीएचएमएस में क्या स्कोप है, बायोटेक में क्या स्कोप है. डू यू वॉन्ट टू नो, डू यू वॉन्ट टू नो ऑल दिस? क्या करें? से येस और नो. बीएससी कहां से करें? प्योर बीएससी ऑनर्स. कितने लोगों को वेटनरी करना है? बी, यू वॉन्ट टू नो दिस? और स्पेशली इनके फॉर्म्स निकलेंगे अभी नवंबर में, इन सबके फॉर्म्स निकलने वाले हैं. आप लोग अगर इनके इनके बारे में मार्च अप्रैल में बात करोगे तो इनके फॉर्म्स निकल जाएंगे, इनके फॉर्म्स खत्म हो चुके होंगे, राइट? तो मैं एक लेक्चर प्लान कर रही हूं एट द एंड ऑफ द वीक, क्योंकि आप लोगों को इनका स्कोप तो पता ही नहीं है. कितने बच्चे बोलते हैं रशिया जाए या ना जाए, आपके फ्रेंड्स कर रहे हैं पर आपको आइडिया ही नहीं है. Yes? तो इसमें इसका कौन कौन सा कॉलेज है, फॉर्म कहां से निकलेंगे, इसका कॉलेज, कितने लोगों को रिसर्च करनी है, कितने लोग है जिनका मन करता है रिसर्च करने का, रेज योर हैंड्स. कितने लोग है जिनका मन करता है रिसर्च करने का पर पता ही नहीं है रिसर्च का कौन सा कॉलेज है. Yes? कितने लोग रिपीट कर रहे हैं? सो क्या आपको इन सब के बारे, मैं नहीं बोल रही हूं ये करो, बट आई कैन ओनली, आई एम नॉट टेलिंग यू ये करो या ये करो, आई कैन ओनली गिव यू इंफॉर्मेशन, बिकॉज आप लोगों के पास इंफॉर्मेशन ही नहीं है. तो नीट से लेकर, एम से लेकर, एएमयू से लेकर, जिपमर से लेकर, यहां से शुरू करके एंड तक, क्या आपको हर चीज की इंफॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दो. डन? यू वॉन्ट इंफॉर्मेशन ऑन ऑल ऑफ दिस? आई विल डू अ लेक्चर ऑन वन ऑफ द वीकेंड्स. डन? अब मैं दो तीन दिन में आपके लिए एक स्पेशल लेक्चर लेके आती हूं. स्टे ट्यून टू आवर पेज, कम्युनिटी पोस्ट पे मैं डाल दूंगी कब लेक्चर है वो. डन? चलिए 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 चलिए, लेट्स मूव अहेड. सो अमाइनो एसिड्स तीन तरह के होते हैं. आई विल पुट इट ऑन द कम्युनिटी पेज, डोंट वरी. डन? एसिडिक अमाइनो एसिड होते हैं ग्लूटामिक एसिड, ये एमसीक्यू में आता है. बेसिक अमाइनो एसिड होता है लाइसिन, एमसीक्यू में आया हुआ है. न्यूट्रल अमाइनो एसिड होता है वैलिन, एमसीक्यू में आया हुआ है. ये तीनों के तीनों क्वेश्चन मल्टीपल टाइम्स रिपीटेड एमसीक्यू है, प्लीज इनको भूलिए मत, प्लीज इनको भूलिए मत. इज इट क्लियर? एसिड बेस न्यूट्रल सम अमाइनो, ये क्वेश्चन कम से कम 10 बार एमसीक्यू में आया हुआ है. आज की क्लास अगर लगाई तो डायरेक्ट एमसीक्यूज बनेंगे. थैंक यू स्नोई. टायरोसिन फिनाइल एलानिन एमसीक्यू डायरेक्ट. इस पेज में ही स्नैपशॉट ले लीजिए. अब मेरे से पूछे थे 22 है, 20 है, 30 है, एमसीक्यू. डन? सो एमसीक्यू, ट्रिप्टोफेन, टायरोसिन, फिनाइल एलानिन एमसीक्यू, वैलिन, लाइसिन, ग्लूटामिक एसिड एमसीक्यू, सल्फर कंटेनिंग मैंने आपको बता दिया. कम ऑन, टेक अ स्नैपशॉट, टेक अ स्नैपशॉट. चलिए डन, लाइक बटन से प्यार कर लो. यश थैंक यू सो मच. चलिए एसेंशियल अमाइनो एसिड्स, इनके नाम याद रखने हैं? नो नो, इन पे एमसीक्यूज नहीं आएंगे. नो नेम्स, नो नेम्स. कितने मैम इनके नाम याद रखने हैं? अभी आपका क्वेश्चन शुरू हो जाएगा. नहीं, मैं बताऊंगी किसके नाम याद रखने हैं, राइट? इसकी डेफिनेशन याद रखनी है. डेफिनेशन, एमसीक्यू कैन नॉट बी सिंथेसाइज्ड बाय द बॉडी. जो अमाइनो एसिड हमारा शरीर सिंथेसाइज नहीं करता है, कैन नॉट बी सिंथेसाइज्ड, वो डाइट से बाहर से लेने हैं.
तो इसकी डेफिनेशन याद करनी है, राइट right? जो सिंथेसाइज कर लेते हैं दे आर नॉन एसेंशियल. क्या इनके एग्जाम्पल याद करने हैं? नहीं, नो एग्जाम्पल नहीं आते, ये मेरा आपसे वादा है. डन, इज इट क्लियर? एंड थैंक यू सो मच. आज क्लास में कम से कम 400 बच्चा है, सो थैंक यू सो मच फॉर द लव. इससे एक बात तो तय है कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी पढ़ाई पर ध्यान देते हो तो बच्चों को भी पता चलता है कि क्वालिटी एजुकेशन कहां पे मिलती है. मैं पूरी टीम की तरफ से आप सबके लिए बहुत शुक्रगुजार हूं, क्योंकि हम एक छोटा सा चैनल है, बेबी चैनल, 15-20-25 दिन पहले तो हम लॉन्च हुए हैं. सो मेनी ऑफ यू आर देयर, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग टू अवर क्लासेस. यस, चलिए, सो विद दैट वी कम टू द एंड ऑफ द क्लास. यहां से मैं मेंटी शुरू करूंगी अगली क्लास में. आज पढ़कर आइएगा, पूरी अगली क्लास सिर्फ और सिर्फ मेंटी होने वाली है. 3D काम दिखाऊंगी और मेंटी स्टार्ट करूंगी. ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है. अगली क्लास के बिगनिंग के 10 मिनट्स, दैट मीन्स कल सुबह शार्प 10 बजे मेंटी क्विज आने वाला है. नो प्रॉब्लम भाले राव. ये हमारा वी बायोटॉनिक की छोटी सी प्यारी सी टीम है. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. कहीं मत जाइएगा. 11:30 बजे हम क्लास 12th की सेक्स डिटरमिनेशन की क्लास से आ रहे हैं. सेक्स डिटरमिनेशन पे 100% MCQs आते हैं. तो आजकल क्योंकि एग्जाम पास आने वाला है, बहुत ऑसम क्लासेस चल रही है. और शाम को 5 बजे हम मिलेंगे विद रिलेशनशिप एडवाइस. कॉलेज की इंफॉर्मेशन लेकर मैं इसी हफ्ते आपके सामने हाजिर हो जाऊंगी. टिल देन टेक केयर, सी यू टुमारो एट 10 अगेन विद द मेंटी क्विज. बाय.